अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अल्लाह आपको दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ खैर आफ़ियत अता फ़रमाए, आमीन। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन देगी पुलाव की रेसिपी। तो ये बड़ा मज़े का ज़बरदस्त और बहुत ही आसान टेस्टफुल हमारा पुलाव बन के रेडी है और 12 किलो देग की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए जी बनाना स्टार्ट करते हैं। ये रखा मैंने देग वाला बड़ा वाला पतीला, तो इसके अंदर डालूँगी घी। इसको रखा जी मैंने मीडियम फ्लेम पे और मैंने इसके अंदर डालना है जी 1.5 किलो घी। आज हम इसको ये जो चावल होते हैं ना देग वाले, ये घी के अंदर ही बनते हैं, तो आज हम भी घी के अंदर ही ये चावल बनाएंगे। तो घी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। फिर हमने ना 3 किलो 3.5 किलो के करीब हमारे पास प्याज है, जो हमने ना कट करके बारीक बारीक इसके अंदर शामिल कर दिए। और प्याज को हम थोड़ा ब्राउन करेंगे, अच्छे से इसका सुनहरी गोल्डन सा कलर आ जाएगा ना, तो फिर हम इसके अंदर चिकन शामिल करेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह से आज हम बड़ी जो ना मतलब बड़ी क्वांटिटी में ये सारी चीज़ें बना रहे हैं। तो बड़ी मज़े की आसान और सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही मज़े का हमारा ये पुलाव बन के रेडी होता है। इस तरह से हमारे प्याज का कलर भी ना चेंज हो चुका है। तो इस स्टेज पे हमने इसके अंदर शामिल करने जी हमारे पास 1.5 पाव ये वाला मिक्स गरम मसाला और आधा पाव के करीब हमारे पास ना पाव के करीब ही हमारे पास धनिया, साबुत वाला धनिया। तो उसको हमने कुटा नहीं, बस साबुत ही हमने इसके अंदर शामिल किया। तो इसको भी हम ना प्याज के साथ थोड़ा सा तकरीबन 10 मिनट तक हम इसको ब्राउन करेंगे। बहुत ही अच्छी मज़े की ज़बरदस्ती इसकी खुशबू आ जाएगी इसके अंदर। और फिर हम इसके अंदर ये देखिए माशाल्लाह से प्याज का कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर शामिल करेंगे हमारे पास चिकन है। चिकन जो है ना हमारे पास 4 किलो चिकन है। तो चावल जो हम बना रहे हैं वो 8 किलो चावल है। तो हमने ना इसके अंदर 4 किलो चिकन शामिल किया। तो इस तरह से हमने इसके अंदर अच्छे से मैंने धो के साफ सुथरा करके रखा हुआ था। और फिर हम इसके अंदर इस तरह से, ये थोड़ा मुश्किल तो होता है हिलाने में, थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है, लेकिन बड़े मज़े के ज़बरदस्त और आसान सी देग घर पे ही बन जाती है अगर आप बनाना चाहें तो। ये मेरे मेथड से, मेरे तरीके से आप बनाएं, जितनी मर्ज़ी बड़ी देग बना लें, बड़ी आसान और सिंपल से मज़े की देग बन के तैयार हो जाती है। तो इस तरह से हम इसकी बुनाई करेंगे। इसका कलर माशाल्लाह से पहले से चेंज हो गया, इसका पानी भी खुश्क हो गया। जो चिकन का पानी था वो काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है। तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा मज़े का ज़बरदस्त इसका कलर आ चुका है। तो अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे 2 किलो टमाटर है हमारे पास, ये हमने कट करके इसके अंदर शामिल कर दिए। तो फिर एक दफ़ा चलाएँगे चम्मच। तो बड़ी ज़बरदस्त और बिल्कुल देग स्टाइल के हमारे ये चावल बनेंगे। तो ये 1 पाव हरी मिर्ची, ये हमने ना बीच में से कट करके तो इसके अंदर शामिल किए। फिर आ गया जी हमारे पास नमक, मिर्च, हल्दी, 1.5 टेबल स्पून हमारे पास हल्दी है और 6 टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, 8 टेबल स्पून मैंने इसके अंदर नमक शामिल किया। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी शामिल कर सकते हैं, कम ज़्यादा। कुछ नमक होते हैं ज़्यादा तेज़ होता है, कुछ नमक होता है थोड़ा सा हल्का होता है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी नमक शामिल कर सकते हैं बाद में भी। तो कम ज़्यादा हो जाए तो उसके हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसकी बुनाई करेंगे अच्छे से। हमारे जो टमाटर और हमने ना डाली हरी मिर्ची थोड़े से सौते हो जाते हैं, अच्छे से भुन जाते हैं और नमक मिर्च भी अच्छी सी खुशबू मज़े की आने लग जाती है इसके अंदर से। तो फिर हम इसके अंदर पानी शामिल कर देंगे। तो ये देखिए हिलाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, हिलाने में, इसको मिक्स करने में, इसकी बुनाई करने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है, लेकिन बड़ा ज़बरदस्त मज़े का ही हमारी ये देग की रेसिपी बन के तैयार हुई है। तो जी ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे तरीके से और मज़े की खुशबूदार इसके अंदर खुशबू आ रही है। बड़ी मज़े की बुनाई हो चुकी है इसकी। हमारे जो भी मसाले हमने डाले थे, टमाटर, हरी मिर्च अच्छे से सौते हो चुके हैं। तो फिर हम अब इसके अंदर शामिल करेंगे, ये बिल्कुल लास्ट पे पहुंच चुका है, बिल्कुल अच्छे से बुनाई हो चुकी है, बिल्कुल तैयार हो चुका है चिकन हमारा। तो इस स्टेज पे हमने शामिल किए 2 बिरयानी मसाले के पैकेट।
तो बिरयानी मसाला मैं ना लास्ट में ही इसके अंदर ऐड करती हूँ। जब भी देग की रेसिपी बनाए तो उसमें लास्ट में इसकी खुशबू बड़ी अच्छी रहती है, बरकरार रहती है। जैसे बुनाई में इसकी खुशबू उड़ जाती है। तो फिर हमने ना इस तरह से तकरीबन बिरयानी मसाला शामिल करके 5 से 7 मिनट हमने इसकी बुनाई की। फिर हमने तकरीबन 4 टेबल स्पून इसके अंदर वाइट विनीगर ऐड कर दिया और फिर वाइट विनीगर ऐड करके 1-2 दफ़ा चलाया चम्मच। फिर हम इसके अंदर शामिल कर देंगे पानी हमने इसके अंदर शामिल किया 8 किलो चावल जो मैंने पहले से भिगो के रखे हुए हैं और उसके अकॉर्डिंग ही मैंने तकरीबन इसके अंदर पानी शामिल किया। 7 किलो पानी शामिल किया मैंने इसके अंदर, क्योंकि चावल जो मेरे ना 1 घंटा पहले से भिगो के रखे बहुत ही अच्छे से सोग हो चुके, बहुत ही सॉफ्ट और नरम हो गए। तो इनमें पानी जो है ना कम ही लेना है। बहुत ही मज़े के ज़बरदस्त हमारे चावल हो चुके हैं। तो अब हमने ढक्कन दे दिया था उसको पानी डाल के और फिर हम इसके अंदर चावल अब चेक करते हैं बॉयल आ गए तो फिर हम इसके अंदर चावल शामिल कर देंगे। तो इस तरह से हमने उठाया जी ढक्कन, तो ये बहुत ही अच्छे ज़बरदस्त से इसके अंदर बॉयल आ रहे थे। फिर हम इसके अंदर शामिल करते जाएंगे चावल। तो सारे चावल इसी तरह से हमने प्लेट की मदद से इसके अंदर शामिल करने हैं। तो चावल शामिल करके हमने बहुत ही एहतियात से चम्मच चलाना है इसका। और सारे चावलों को ना जितने भी हमने शामिल किया 8 किलो चावल है हमने जो पहले से भिगो के रखे हुए थे, ये पुराने वाले चावल हैं। और मैंने इसके अंदर शामिल किया पानी 7 किलो। हमेशा डबल पानी शामिल करते हैं, लेकिन मैं पता नहीं क्यों मैं डबल पानी नहीं शामिल करती, मैं थोड़ा कम ही रखती हूँ। जितने चावल हो ना उसके हिसाब से थोड़ा पानी कम रखती हूँ। पहले चावलों को अच्छे से भिगो लो, फिर पानी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरह से हमने दोबारा से इसको कवर कर दी। कवर करके हमने थोड़ी देर इसको पकाया, फिर दोबारा से हमने इसको ओपन किया। ओपन करके देखा तो ये देखिए इस तरह से फूल चुके हैं। ये काफ़ी हद तक चावल जो है ना तकरीबन हाफ़ कुक हो चुके हैं हमारे चावल। अब इस स्टेज पे हम इसका नमक चेक कर सकते हैं। तो मैंने चेक किया था, नमक हमारा बिल्कुल बैलेंस था, ज़बरदस्त था। तो बस अब हमने चावलों को ना सबको एक जैसा करना है, हिलाना अच्छे से, कहीं से ये रह ना जाएं। अगर रह गए तो ये कच्चे रह जाएंगे। इस वक्त इस स्टेज पे हिलाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम कोशिश करते रहेंगे कि हम चारों तरफ से अच्छी तरह से हम चावल को हिला सकें, ऊपर नीचे कर सकें, अच्छी तरह से एक जैसे कर लें, कहीं से ये कच्चे ना रहें, कहीं कोने खुर्दे में बैठे ना रहें। तो इस तरह से जी मैंने बहुत मेहनत करके, तो बहुत हिम्मत करके चावलों को ना एक जैसे किया, ऊपर नीचे किया, हिलाया और फिर हम इसके अंदर शामिल करेंगे। इसका पानी भी खुश्क हो गया साथ साथ। अब ये बिल्कुल दम वाले स्टेज पे पहुंच चुके हैं। तो फिर हूँ असी इन्हू एक जैसा करके ना तो बस हूँ असी ने लास्ट विच दम ही देना। तो फिर हूँ ये अंदर असी इस स्टेज ते डालांगे थोड़ा जिहा ना हाफ कप असी ये अंदर डालिया जी येलो फूड कलर। फिर असी जो रुमाल होंदा रोटी वाला जिहड़ा पोना होंदा, फिर असी उन्हें गिला करके ना तो ऊपर असी दम लई ना रख दिता है। सारी तरफ से अच्छे तरीके ना रख के ना कवर कर दिता है। और कवर करने के बाद फिर असी इहदा ना ढक्कन नहीं दांगा, क्योंकि ढक्कन देंगे तो बिल्कुल प्रैस हो जाएंगे। ऊपर कोई उठी हुई चीज़ देनी है तो जिहदे विच चावल भिगोए सी जिस बर्तन में असी वही बर्तन के उत्ते रख दिता है दम अच्छी तरह के अंदर स्टीम बने। तो तकरीबन हमने ना 15 मिनट का इसको दम दिया है। तो 15 मिनट के दम के बाद अब हमने इसको ओपन किया है। तो ये देखिए माशाल्लाह से हमने इसका रुमाल भी हटा दिया। तो ये देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी और मज़े की ज़बरदस्त, कि मैं आपको बता नहीं सकती लफ्ज़ों में, इतनी ज़बरदस्त और मज़े की खुशबू आई है। चावल इतने ज़बरदस्त और खिले खिले निखरे निखरे चावल बने, सारी तरफ से अच्छी तरह से पके, बड़े मज़े के ज़बरदस्त इसके अंदर खुशबू आ रही है। देखिए कैसे खिले खिले निखरे निखरे चावल बन के तैयार हुए हमारे। तो अब हम इसको निकालेंगे प्लेटर में। तो ये ना हमारी 12 किलो देग की रेसिपी है। तो ये बड़ी आसान और सिंपल तरीके से मैंने आपको बताई है। उम्मीद करती हूँ मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी
और पसंद आने पे मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। और आप जब सब्सक्राइब करते हैं तो वो मेरे लिए हौसला अफजाई होती है, मुझे खुशी होती है कि आपने मेरे काम को पसंद किया। तो ये देखें जी, ये मेरी मेहनत का फल है। ये मैंने 12 किलो की देग पकाई, इतने मज़े के चावल बने, सब ने बहुत पसंद किए। तो मुहर्रम में अक्सर हम बड़ी क्वांटिटी में चावल बनते हैं बांटने के लिए, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो ये बड़ी मज़े की आसान और सिंपल सी रेसिपी आज आपके साथ मैंने शेयर की है। तो आप ज़रूर इसको फॉलो कीजिएगा, मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा किसने मेरी रेसिपी को फॉलो किया और बनाए इसी तरीके से, और कैसे उसके चावल बने। 12 किलो की देग की रेसिपी है, तो ये बड़ी मज़े की ज़बरदस्त घर में ही आसान तरीके से हम पकवान वालों से खुद बेहतर हम घर में बना सकते हैं साफ़ सुथरे तरीके से। ये देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त और खिले खिले निखरे निखरे और गर्मा गर्म हमारे चावल हैं। ये अच्छे से चिकन भी हमारा जो है ना टेंडर हो चुका है। तो ये देखें कितने ज़बरदस्त, कलर भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा आया, बहुत ही ज़बरदस्त मज़े का इसका कलर आया, खुशबू बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त है और बड़ी ज़बरदस्त और बिल्कुल परफेक्ट खिले खिले निखरे निखरे बिल्कुल देग स्टाइल के हमारे ये चावल बने। पूरी देग है, ये 12 किलो की देग है। तो अब हम इसको टेस्ट करते हैं। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह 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 बहुत ही अच्छे मज़े के ज़बरदस्त और बहुत ही आला ज़बरदस्त बने। आप भी बनाएं और दुआओं में याद रखें।